Hey guys, what's up? Welcome back to today's video. So, I hope you would have watched the previous videos of P-Block Elements, jahan par we were discussing like group number 16 basically, hai na? I just started with group number 16. Or I remember teaching you something related to oxygen, sulfur, selenium and all. Matlab, general trends we have discussed, hai na? कि भाई पूरा खानदान कैसे दिखता है, क्या करता है, मतलब कितना अच्छा है, कितना गंदा है, all those discussions we have done, ठीक है? तो now we will be beginning with the second part of the chapter, I mean not the chapter but second part of group number 16, जहाँ पर I will be picking up each and every particular compound, like for example, सबसे पहले मैं oxygen उठाऊंगी, O2, dioxygen, I'll tell you all the details, all the possible questions from that. Ek bar wo ho jayega, we'll pick up the next compound and so on. So by this way, we'll complete group number 16. Yaar, agar tumne padhai nahi kari hai, isse pehle, to padhna padega, nahi to kuch bhi samajh nahi aayega, sach mein bol rahi hu, bouncer jayega. And this is important, okay? So I'll tell you which things are important. Ab main faltu bakwas nahi karungi, otherwise you'll be like, no, I don't want that bad comments. So let me directly start with the group number 16, dioxygen. देखो, topic का नाम है dioxygen, मतलब we will be studying in details about O2. ये ठीक है? अब the first thing we need to know कि how to prepare oxygen. भाई oxygen बनती कैसे है? That is what we have to do. अब see, in exam no one is going to ask you to tell three methods with which you can prepare oxygen. Aisa koi question CBSE wale to nahi poochte hain, theek hai? In JEE also, in NEET also, no one is going to ask you ki bhai khade ho jao, chalo batao ki oxygen kaise banti hai. No, but in JEE and NEET particularly I'm talking about, there will be four equations will be given and you will be said to tell which is the method for preparation of oxygen. Yeah, agar equation nahi bhi de rahe hain, to they will say which on decomposition will give oxygen. To agar nahi pata hoga ki oxygen kaun kaun dete hain, to you have to skip that question, hai na? So we don't want to skip it, so we'll go for three methods for the preparation of dioxygen. Pehla method, I have written potassium chlorate. Dekho, potassium chlorate ka formula hota hai KClO3. KClO3 is potassium chlorate. अब जब I start heating potassium chlorate KClO3, तो पता क्या होगा? It will simply form KCl plus oxygen will be released. तो कभी भी paper में KClO3 दिखाई दे और heating दिखाई दे, तो you have to be very clear कि भाई it will give KCl plus O2. मतलब potassium chlorate is a good source of oxygen. Clear? अब एक मिनट शांति से बैठो, इस रिएक्शन को अपने दिमाग में ऐसे ओम टाइप कह के रट लो. दिस इज इम्पॉर्टेंट कि KClO3 ऑन हीटिंग विल अंडरगो डीकम्पोजिशन टू फॉर्म KCl एंड O2. क्लियर हो गया? आई होप फर्स्ट प्रिपरेशन मेथड क्लियर है. नाउ लेट मी रीड द सेकेंड प्रिपरेशन मेथड विच इज हीटिंग द ऑक्साइड्स ऑफ मेटल्स विच आर लो इन द रिएक्टिविटी सीरीज. भाई अगर जनरल प्रिंसिपल्स ऑफ एक्सट्रैक्शन पढ़ा है तो ये अपने आप समझ आ जाना चाहिए. मैं बोल रही हूँ दैट लेट अस राइट द रिएक्टिविटी सीरीज KNaCl MgAl ZnFe PbHCu HgO. बस आ गया, आई थिंक दिखेगा नहीं, AgAu, ठीक है? अब दीज मेटल्स इफ यू लुक विच आर लो इन द रिएक्टिविटी सीरीज, इनके ऑक्साइड्स बना लेते हैं. Let me say I am talking about silver oxide, Ag2O. Comment section में comment करके बताओ what is the color of Ag2O. I am not going to tell you. You will tell what is the color. I will reply सही है या गलत है. ठीक है? ये Ag2O का color बहुत बार JEE और NEET में पूछते हैं, so you should know the color of Ag2O. Okay? Let us talk about the oxide of lead, Pb3O4, PbO2 या mercury का oxide लिख लेती हूँ, HCO. ये मैंने लिख रखे हैं. Ag2O, Pb3O4, PbO2, HCO. अगर I am simply heating the oxides of metals which are low in the reactivity series, इन सब के oxides ले लो और उनको simple heat करो, no need to add any reducing agent. So let me start heating them.
all of them will give oxygen. This will form O2, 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 O2. Aayi baat samajh? So what I was trying to say, if you talk about the metals which are lying low in the reactivity series and inke oxides humne le liye aur ab humne unko heat kiya, so all of them will give O2. ये भी JEE में पूछा जा चुका है कि which out of these on decomposition will give O2. तो अगर मान लो Na2O दे रखा है या Na2O दे रखा है और heat दे रखा है, तो no, it doesn't give oxygen. Only for low reactivity metals will give oxygen. Clear हुआ? अब this is also important कि इनका side product क्या होगा. देखो एक रट्टा मार लो या एक चीज as a fact you can remember. सिर्फ लेड को छोड़ दो, लेड विल नॉट डायरेक्टली गेट कन्वर्टेड टू Pb, मतलब इट इज इन द मिडल, लाइक हाइड्रोजन के आजू बाजू है ना, तो बहुत अनरिएक्टिव नहीं है. सो Ag2O विल फॉर्म Ag, HgO विल फॉर्म Hg, मगर Pb3O4 एंड PbO2 विल फॉर्म PbO, PbO. ये दोनों इक्वेशन आर मेंशन इन NCERT एंड यू हैव टू रिमेम्बर. ठीक है, क्या बोला मैंने? Ag2O will give Ag plus O2, Pb3O4 will give PbO plus O2, PbO2 will give PbO plus O2 and HgO will give Hg plus O2. मतलब lead वाला जो compound है ना, it will be changing to lead oxide and not to lead directly. Clear हो गया? ये मैंने इसलिए important mark किया because ये important है, तो please इसको याद रखना. Done? So this was the second method of preparation of dioxygen. I hope यहाँ तक clear हो गया. Now let us continue further. Give me one second. And I hope you are writing the notes also, right? And yeah, I forgot to tell you, I have handwritten notes for all the chapters. So, अगर you are interested कि भाई हमें PDF मिल जाए handwritten notes की, तो comment section में अपनी mail ID बता दो. I will be sending you the notes directly. ठीक है? मतलब खुद से नहीं बनाने पड़ेंगे. It will be easy thing for you. फिर scan कर लो. मतलब स्कैन नोट्स आ गया, फिर बस डाउनलोड करके पढ़ लेना, इट विल बी गुड, लास्ट में काम आ जाएंगे. ठीक है, चलो आगे करते हैं. दो मेथड ऑफ प्रिपरेशन हो गए, नाउ द थर्ड मेथड ऑफ प्रिपरेशन इज हाइड्रोजन परऑक्साइड. यार तुमने यूट्यूब पे बड़ी सारी वीडियोस होती हैं, मतलब केमिस्ट्री के एक्सपेरिमेंट्स की, वहां पर हाइड्रोजन परऑक्साइड की वीडियोस आर वेरी कॉमन. इफ यू वांट टेल मी, आई विल सेंड यू द लिंक ऑफ दोज वीडियोस आल्सो. पता है क्या करते हैं, दे टेक अ बीकर और उसके अंदर ना दे टेक MnO2, और या लेट अस से एक दे टेक अ बीकर, उसके अंदर दे ऐड हाइड्रोजन परऑक्साइड H2O2. फाइन, अब ये तो पता है ना कि H2O2 में जो परऑक्साइड बॉन्ड होता है HOOH में, ये जो OO बॉन्ड होता है, दिस इज नोन एज परऑक्साइड बॉन्ड. ये जो परऑक्साइड बॉन्ड होता है ना, ये बहुत ही ज्यादा वीक होता है, मतलब इट इज वेरी वीक, कुछ भी कैटलिस्ट डालो फटाफट से टूट जाता है. ठीक है, उसके बाद व्हाट दे डू, यहाँ पे लिया, इसके बाद दे ऐड MnO2, और एक आधे सेकंड के अंदर, विद इन अ फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स, सो मच ऑफ द सब्सटेंस विल कम आउट, और ऐसे लगता है पूरा कलर्ड सब्सटेंस बाहर आ गया है, डिपेंडिंग अपॉन व्हाट रिएजेंट्स एक्स्ट्रा यू आर एडिंग इन द रिएक्शन. ठीक है, इफ यू वांट द वीडियो का लिंक जस्ट लेट मी नो, आई विल शो यू, इट्स वेरी इंटरेस्टिंग. तो मतलब होता क्या है, यू टेक हाइड्रोजन परऑक्साइड एंड पुट MnO2 एज अ कैटलिस्ट. तो अब ये बात याद रखनी है, व्हाट इज द कैटलिस्ट यूज्ड फॉर द डीकंपोजिशन ऑफ हाइड्रोजन परऑक्साइड, इट इज MnO2. इट विल सिंपली गेट डीकंपोज टू फॉर्म वाटर एंड ऑक्सीजन. तो देखो यहाँ पर अगेन वी कुड सी द प्रिपरेशन ऑफ ऑक्सीजन स्टार्टिंग विद H2. क्लियर हुई बात? एक बार ये एक्सपेरिमेंट का लिंक बता दूंगी, वो देख लेना, तो उसके बाद ये याद रह जाएगा कि H2O2 कैसे डिकम्पोज होता है, दिस इज इजी थिंग. फाइन, तो देखो ये थे तीन मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन, कोई भी पैराग्राफ में नहीं पूछेगा, बट इंडिविजुअल बेसिस पे ऑल द थ्री रिएक्शंस आर इंपॉर्टेंट, दे कैन बी आस्क्ड एग्जाम. फाइन, तो आई थिंक यहां तक सब चीजें क्लियर हो गई हैं, सो आई शुड बी मूविंग टू द नेक्स्ट टॉपिक, जहां आई हैव टू टेल यू अबाउट द प्रॉपर्टीज ऑफ डाइऑक्सीजन. कि भाई अब हमने पता कर लिया कि बनती कैसे है ऑक्सीजन, अब हम देखते हैं कि इसकी शक्ल सूरत कैसे, अच्छा है गंदा है, और ये तो सबको पता ही है कि ऑक्सीजन इज कलरलेस, कोई कलर नहीं होता एयर में, इट इज कलरलेस, इट इज
ऑडरलेस, ऑक्सीजन की कोई पर्टिकुलर स्मेल नहीं होती है. यू नो एट रूम टेम्परेचर प्रेशर इट इज नथिंग बट इट एग्जिस्ट इन द गैसियस फॉर्म, गैस की तरह एग्जिस्ट करती है ना. मूविंग फर्दर, ऑक्सीजन कैन रिएक्ट विद मेटल्स, ऑक्सीजन कैन ऑल्सो रिएक्ट विद नॉन मेटल्स एंड इट विल लीड टू द फॉर्मेशन ऑफ ऑक्साइड्स. मतलब क्या, जैसे देखो Na+O2, ये हमें पता ही है सोडियम ऑक्साइड बनाएगा Na2. कैल्शियम प्लस ऑक्सीजन, यू नो इट विल फॉर्म कैल्शियम ऑक्साइड. मेटल प्लस ऑक्सीजन, नॉन मेटल प्लस, अच्छा अभी तो मेटल्स ही लिखे हैं मैंने. लेट्स से एल्यूमिनियम प्लस ऑक्सीजन टू फॉर्म Al2O3. बहुत सारी रिएक्शंस आर गिवन इन एनसीईआरटी, आई एम राइटिंग बट आई टेल यू विच ऑफ देम इज इंपॉर्टेंट. एक बहुत ही बढ़िया रिएक्शन एनसीईआरटी में गिवन है P4+O2. सोच के बताना व्हाट इज द प्रोडक्ट व्हेन फास्फोरस रिएक्ट्स विद ऑक्सीजन. एक और बात बताती हूँ, कभी भी फास्फोरस प्लस ऑक्सीजन आए ना तो डोंट यू डेयर राइट P+O2, क्योंकि फास्फोरस डजंट एग्जिस्ट एज पी, इतना पता होना चाहिए. फास्फोरस एग्जिस्ट एज टेट्रा एटॉमिक मॉलिक्यूल, इट इज P4+O2, फाइन, एंड द फॉर्मूला विल बी P4O10 व्हिच इज अ डाइमर ऑफ P2O5. फाइन, आगे देखो, नॉन मेटल C+O2 विल फॉर्म CO2, ये भी पता है. मीथेन प्लस ऑक्सीजन विल फॉर्म कार्बन डाइऑक्साइड इन वाटर, इसमें भी कोई नई इक्वेशन नहीं है. देन पिछले चैप्टर में पढ़ा था ZnS+O2 रिएक्शन को बोलते हैं रोस्टिंग, विल फॉर्म ZnO+SO2, ये भी ठीक है ना. सो दीज आर द डिफरेंट रिएक्शंस आउट ऑफ विच यू हैव टू बेसिकली रिमेंबर P4+O2 टू फॉर्म P4O2. समझ आ गया. आगे एनी अदर प्रॉपर्टी ऑफ ऑक्सीजन, यस आई रिमेंबर, ऑक्सीजन इज हाईली सॉल्यूबल इन वाटर. इस पे क्वेश्चन भी आया इन बोर्ड एग्जाम्स, इन CBSE बोर्ड एग्जाम्स दे आस्क यू दिस क्वेश्चन कि व्हाई ऑक्सीजन इज यूजफुल फॉर एक्वेटिक प्लांट्स एंड एनिमल्स. मतलब जो पानी में प्लांट्स एंड एनिमल्स होते हैं, विच प्रॉपर्टी ऑफ ऑक्सीजन हेल्प्स इन द सर्वाइवल ऑफ एक्वेटिक प्लांट्स एंड एनिमल्स. ये तो बहुत ही ऑब्वियस चीज है कि O2 इज वाटर सॉल्यूबल, तभी तो जो फिशेज होती हैं वो गिल्स के थ्रू ब्रीथ कर सकती है ना. जो प्लांट्स होते हैं उनको पानी के अंदर से ऑक्सीजन मिलती है, बिकॉज ऑक्सीजन मस्ट बी डिसॉल्व्ड इन वाटर. एक और चीज, ऑक्सीजन के 3 आइसोटोप्स होते हैं, विच इज O16, O17, O18. ठीक है, अब एक एनसीईआरटी के क्या बोलते हैं वो एग्जाम्पल या इंडेक्स क्वेश्चन दे रखा है कि यू हैव टू टेल आउट ऑफ जिंक, टाइटेनियम, प्लैटिनम एंड Fe, विच आउट ऑफ देम इज नॉट गोइंग टू डायरेक्टली कंबाइन विद ऑक्सीजन. मतलब विच विल नॉट डायरेक्टली कंबाइन विद ऑक्सीजन. देखो जिंक तो बहुत ही बढ़िया मेटल है, टाइटेनियम इज अ मेटल, Fe इज ऑल्सो मेटल, एंड ऑल ऑफ देम आर रिएक्टिव मेटल्स, तो दे विल कंबाइन विद ऑक्सीजन डायरेक्टली. बट आउट ऑफ 4 ऑफ देम, प्लैटिनम इज द वन विच इज काइंड ऑफ इनर्ट, एंड सिंस इट इज इनर्ट इट्स नॉट गोइंग टू कंबाइन विद ऑक्सीजन डायरेक्टली एट रूम टेम्परेचर एंड प्रेशर. एंड यू विल बी सरप्राइज टू नो, इतना सिंपल क्वेश्चन दे आस्क्ड इन अगेन बोर्ड एग्जाम्स, आई डोंट रिमेम्बर द ईयर, तो मैं फेक नहीं बनूंगी, किसी ना किसी ईयर में दे हैव आस्क्ड दिस क्वेश्चन. और ये या तो इंटेक्स का क्वेश्चन है या एनसीईआरटी का, वो जो एग्जाम्पल्स होते हैं एनी वन ऑफ देम इज देयर. फाइन, आई होप यहाँ तक चीजें क्लियर हो गई हैं. एक बार नोट डाउन ऑल दीज थिंग्स, उसके बाद आई विल बी टॉकिंग अबाउट ऑक्साइड्स ऑफ मेटल्स. ठीक है, एक बार लिखो फटाफट. चलो, आई होप पिछले वाला थिंग इज वेरी मच क्लियर टू एवरीवन. तो अब हम एक अलग से छोटे से टॉपिक पे बात करते हैं, विच इज काइंड ऑफ इजी, वी हैव डन इट इन आवर जूनियर ग्रेड्स ऑल्सो, बट सिंस इट इज अ पार्ट ऑफ एनसीईआरटी तो क्यों ना कंप्लीट कर ले, है ना. सो द टॉपिक दैट वी आर गोइंग टू स्टडी इज द ऑक्साइड्स. सबसे पहला क्वेश्चन, ऑक्साइड किसको बोलते हैं? ऑक्साइड मीन्स वॉट? ऑक्साइड मीन्स एनी एलिमेंट कंबाइनिंग विद ऑक्सीजन. एंड जब कोई भी पर्टिकुलर एलिमेंट ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करता है, तो जो न्यू कंपाउंड इज बीइंग फॉर्म्ड,
So the new compound that is formed when an element combines with oxygen, that is known as oxide of that element, है ना? इसमें तो कोई बहुत डिटेल थी नहीं, this is easy. Now the important question comes when we try to classify the oxides. Again, कोई भी ये नहीं बोलेगा कि चलो एक चार्ट बना के बताओ कि what are the different oxides, but one mark question can be asked easily. सबसे पहले जो ऑक्साइड्स होते हैं ना, दे आर क्लासिफाइड एज सिंपल एंड मिक्स्ड ऑक्साइड. इसके बेसिस पे तो जेई में कितनी बार क्वेश्चन आ चुका है, आई कांट टेल यू, मतलब बहुत बार आया है, ठीक है. सिंपल ऑक्साइड्स का फॉर्मूला जैसे एग्जांपल देती हूँ, MgOAL2O3, मतलब द ऑक्साइड्स विच आर मेड अप ऑफ ओनली वन काइंड ऑफ एलिमेंट. जैसे मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन विल फॉर्म मैग्नीशियम ऑक्साइड, एल्यूमिनियम प्लस ऑक्सीजन विल फॉर्म एल्यूमिनियम ऑक्साइड, कैल्शियम प्लस ऑक्सीजन विल फॉर्म कैल्शियम ऑक्साइड, कार्बन प्लस ऑक्सीजन विल फॉर्म कार्बन डाइऑक्साइड एंड सो ऑन. तो अगर एक ही एलिमेंट को यूज करके ऑक्साइड बनाते हैं तो उसको बोलते हैं सिंपल ऑक्साइड, ठीक है. मतलब द एलिमेंट हैज टू बी देयर, मतलब एक ही एलिमेंट कहने का मतलब था एलिमेंट इज देयर इन वन पर्टिकुलर ऑक्सीडेशन स्टेट. यहाँ पर मैग्नीशियम इज इन विच ऑक्सीडेशन स्टेट, प्लस टू. एल्यूमिनियम इज इन प्लस थ्री, कैल्शियम इज इन प्लस टू, कार्बन इज इन प्लस फोर, कार्बन मोनोऑक्साइड में कार्बन इज इन प्लस टू. तो मतलब हर एलिमेंट की ऑक्सीडेशन स्टेट इज वन, ठीक है. नाउ अगर सिंपल ऑक्साइड समझ आ गया, लेट मी मूव टू द मिक्स्ड ऑक्साइड. एक बार जेई का क्वेश्चन था, व्हाट इज द ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ Fe इन Fe2O3, और एक अगली बार जेई का क्वेश्चन था, व्हाट इज द ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ लेड इन Pb3O4. ये दोनों जेई के क्वेश्चंस हैं. लेट मी एक्सप्लेन यू द डिटेल्स कि हाउ टू कैलकुलेट ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ सच पर्टिकुलर ऑक्साइड्स, ठीक है. ध्यान से देखो, ये मैं रिमूव कर रही हूं, दिस इज डन. अगर इफ आई टॉक जनरली, सो इट विल बी 2 टाइम्स एक्स माइनस 6 इज इक्वल टू 0, 2x इज इक्वल टू 6, x इज इक्वल टू प्लस 3. मतलब अगर, अच्छा सॉरी, Fe2O3 नहीं, आई वॉज टू राइट Fe3O4, आई एम सो सॉरी, माई बैड. Fe2O3 में Fe is coming in plus 3 oxidation state. That was the example of simple oxide. I'm so sorry यार. ठीक है, इसमें calculate करती हूँ. So 3 times of x minus 2 plus 4 times of minus 2 equals to 0. So x is equal to plus 8/3. अब यार Fe की 8/3 कौन सी oxidation state होती है? ये तो हमने नहीं किया. Similarly, if I do for Pb3O4, I will be getting 3x minus 8 equals to 0. X is equal to 8/3. अब आयन या तो 2 plus में होता है, या it is in 3 plus. How come it is showing 8/3 oxidation state? है ना? So one of the option was 8/3, which was obviously the wrong option. Fine. This was multi-correct question, by the way. आगे देखो, Fe3O4 को ध्यान से देखने पे समझ आएगा that it is made up of Fe2O3 and FeO. टोटल करना Fe3O4 आया, 3 Fe, 4 ऑक्सीजन. नाउ इन Fe2O3 आई जस्ट फाउंड आउट बाय मिस्टेक दैट द ऑक्सीडेशन स्टेट वाज प्लस 3, एंड इन FeO यू नो ऑक्सीडेशन स्टेट इज प्लस 2. मतलब Fe3O4 इज कंपोज्ड ऑफ FeO एंड Fe2O3 इन व्हिच आयन इज इन प्लस 2 एंड प्लस 3 ऑक्सीडेशन स्टेट, है ना. तो अगर द मेटल इज इन 2 और मोर देन 1 ऑक्सीडेशन स्टेट, तो उसको बोलते हैं द फॉर्मूला ऑफ मिक्स्ड ऑक्साइड. आई समझ, मतलब Fe3O4 इज मेड अप ऑफ Fe2O3 एंड FeO, दैट इज व्हाई इट इज नोन एज मिक्स्ड ऑक्साइड, बिकॉज इट्स अ मिक्सचर ऑफ टू डिफरेंट ऑक्साइड्स. फाइन, प्लीज याद रखना, ये तो इजी था. अब जब जेई का क्वेश्चन था कि व्हाट आर द कंपाउंड्स व्हिच आर मेकिंग अप Pb3O4, मतलब लेड इज इन विच ऑक्सीडेशन स्टेट, तो जस्ट लेट मी टेल यू कि Pb3O4 इज मेड अप ऑफ PbO2, PbO, PbO. मतलब टू मॉलिक्यूल्स ऑफ PbO एंड वन मॉलिक्यूल ऑफ PbO2 विल कंबाइन टू फॉर्म Pb3O4. कैलकुलेट करके देखो, 1, 2, 3 Pb3, 2, 3, 4 O4. आई समझ. सो यहां पर लेड इज इन प्लस टू प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट. सो देर आर टू लेड इन प्लस टू एंड वन लेड इन प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट. That is why Pb3O4 is known as mixed oxide. That's it. Aage samajh? This was important. Mark it important, kyunki JEE mein poocha gaya, to it can be asked in NEET also.
एंड या अब तो 1-1 मार्क क्वेश्चन कैन बी आस्क्ड इन बोर्ड्स आल्सो. क्लियर हो गया पीबी 304 मिक्स ऑक्साइड. आई होप दिस इज डन. लेट मी कट इट आउट एंड लेट्स नाउ मूव टू द अनदर क्लासिफिकेशन. सो सॉरी, लेट्स नाउ डू द अनदर क्लासिफिकेशन व्हिच इज एसिडिक बेसिक एम्फोटेरिक न्यूट्रल. ये दो तो इजी हैं, इन दो से क्वेश्चंस एक्सपेक्टेड हैं. ये मैंने अभी आई थिंक पिछले वीडियो में या शुरू में भी बताया था कि एम ओ बी एंड एन एम ओ ए, ये हमने पढ़ा था ना, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, दैट मेटल ऑक्साइड्स जो होती हैं दीज आर बेसिक इन नेचर एंड नॉन मेटल ऑक्साइड्स, जितने भी नॉन मेटल के ऑक्साइड्स होते हैं दे आर एसिडिक इन नेचर. एग्जाम्पल जो मैंने बताए थे मुझे याद है, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, इट इज अ नॉन, कार्बन इज अ नॉन मेटल, तो वन ऑफ इट्स ऑक्साइड विच इज कार्बन डाइऑक्साइड इज एसिडिक इन नेचर. ठीक है, ये तो हो गया ग्रुप 14 का. ग्रुप नंबर 15 में N2O5 इज एसिडिक ऑक्साइड. आगे देखो ग्रुप नंबर 16 में SO2, SO3, क्लोरीन की ऑक्साइड Cl2O7. ऑल दीज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ एसिडिक ऑक्साइड क्योंकि दीज आर नॉन मेटल ऑक्साइड, है ना. अच्छा एक और चीज यार, अगर ये एसिडिक है, मतलब दीज आर एसिडिक ऑक्साइड, सो ऑब्वियसली दे कैन रिएक्ट विद बेस. सो दीज विल बी रिएक्टिंग विद बेस, मतलब एसिडिक ऑक्साइड्स आर मोर सॉल्यूबल इन बेसिक कंपाउंड्स. इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है यार, ये तो बहुत ही सिंपल है ना. आगे देखो मेटल ऑक्साइड्स जो होती हैं दीज आर बेसिक इन नेचर. एक चीज तो वैसे ही क्लियर हो गई, इफ दीज आर बेसिक इन नेचर दे विल बी सॉल्यूबल इन एसिड्स, दे कैन बी इजिली डिसॉल्व, है ना. मोर ओवर बेसिक ऑक्साइड्स का फॉर्मूला जैसे Na2O, CaO, MgO एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ये भी ठीक है, इजी था, ये तो मैंने पढ़ा रखा था. अब जो हमने नहीं पढ़ रखा दैट इज एम्फोटेरिक ऑक्साइड एंड न्यूट्रल ऑक्साइड. एक मिनट दो, लेट मी रिमूव दीज टू पॉइंट्स ऑल्सो. अब दो छोटी छोटी चीजें पढ़नी है. वॉट आर द एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स एंड वॉट आर न्यूट्रल ऑक्साइड. एम्फोटेरिक का मतलब होता है विच बिहेव बोथ एज एसिड्स एंड बेसिस, मतलब एसिडिक भी प्रॉपर्टीज दे विल शो, मतलब बेसिक प्रॉपर्टीज भी दे विल शो. अगर दे आर शोइंग द एसिडिक प्रॉपर्टीज मतलब दे आर सॉल्यूबल इन बेसिस, अगर दे आर शोइंग बेसिक प्रॉपर्टीज सो दे आर सॉल्यूबल इन एसिड्स. सो दीज आर द ऑक्साइड्स विच हैव बोथ एसिडिक एंड बेसिक प्रॉपर्टी एंड हेंस दे आर सॉल्यूबल इन बोथ एसिड्स एंड बेसिस. ठीक है, only two examples, please do not mess up this thing, are given in NCERT, you should know. One is aluminium oxide, one is zinc oxide. गड़बड़ मत करना, water is not amphoteric oxide. दो metal oxides होती हैं जो amphoteric हैं, one is zinc oxide, one is aluminium oxide. ठीक है, अब देखो बचपन में grade 10th में मेरे को याद है ये दोनों चीजें पूछी जाती हैं कि Al2O3 reacts with HCl to form AlCl3+ water. मतलब यहाँ पर HCl is acting as acid, Al2O3 is acting as base, acid plus base will form salt plus water. Al2O3 is also known to react with NaOH, और ये क्या बनाएगा? NaAlO2+ water. बचपन में सिखाते हैं, इसको बोलते हैं sodium aluminate, अगर याद है, तो it will also be forming. Now this is a base, so Al2O3 will be acting as acid. So acid plus base will form salt plus water. ठीक है? Similarly मुझे zinc oxide की reaction लिख के दिखाओ. ZnO plus HCl, ZnO plus NaOH और मुझे बताओ what are the two compounds formed. Fine? अब देखो अगर तुम छोटे बच्चे होते, मतलब if you would have been in grade 10, so I would have said कि just write these two and you are done. मतलब जो रटा हुआ बचपन से उसको लिख दो, everything is sorted. But it's your bad luck that you are in 12th. तो 10th वाली चीजें पेपर में लिख के आओगे तो मार्क्स मिलेंगे बट यू विल गेट हाफ द मार्क्स. अगर तीन नंबर का क्वेश्चन है यू विल गेट 1 or 1.5, नॉट मोर देन दैट. ठीक है, तो अब क्योंकि वी हैव स्टडीड समथिंग रिलेटेड टू कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स, सो यू हैव टू बी वेरी स्पेसिफिक अगर दे आर आस्किंग यू रिएक्शन ऑफ Al2O3 विद HCl एंड NaOH. ध्यान से अपनी नजरें गाड़ के इसमें देखो, दिस इज इंपॉर्टेंट. Al2O3 विल रिएक्ट विद HCl. I know it will form AlCl3.
But now the representation has changed. I have written AlH2O6 3+ and Cl-. यार बात तो यही है कि water is just ligand and it is forming octahedral complex kind of structure where 6 water molecules are acting as ligand to the aluminium ion. बनेगा तो AlCl3, but this is how you are going to show. Fine. Similarly, Al2O3 reacts with NaOH. Now it will form Na3AlOH6. अब यहाँ पे 6 hydroxide ions are acting as ligands to the aluminium ion. Right? This is same as writing NaAlO2, sodium aluminate. मतलब अगर कोई टीचर अच्छी होगी एंड इफ यू हैव जस्ट रिटन सोडियम एल्यूमिनेट यू विल गेट मार्क्स, बट अगर कोई टीचर खड़ूस होगी तो यू विल नॉट गेट मार्क्स अंटिल एंड अनलेस यू आर रिप्रेजेंटिंग Na3AlOH6. फाइन, चलो CBSE में तो वैसे भी यू विल गेट मार्क्स, बट अगर JEE में क्वेश्चन आया एंड यू डू नॉट नो दिस कंपाउंड तो JEE वाले इतने अच्छे तो नहीं है कि दे विल बी राइटिंग दिस व्हाट NaAlO2, दे विल नॉट राइट. सो यू हैव टू बी वेरी पर्टिकुलर अबाउट द फॉर्मूला इन द फॉर्म ऑफ कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स. ठीक है, तो ये जो क्वेश्चन था दिस इज एक्सपेक्टेड इन ऑलमोस्ट एवरी एग्जाम कि व्हाई Al2O3 इज एम्फोटेरिक. यू हैव टू राइट द रिएक्शन कि इट रिएक्ट्स विद HCl आल्सो, इट रिएक्ट्स विद NaOH आल्सो एंड सो ऑन. इतना समझ आ गया आई थिंक. जो यहां तक का सेक्शन था इज क्लियर टू एवरीवन. अब हम लास्ट टॉपिक पे बात करते हैं इन द केस ऑफ डाई ऑक्सीजन, उसके बाद ओजोन के साथ स्टार्ट करेंगे. बट अभी लेट मी टॉक अबाउट न्यूट्रल ऑक्साइड्स. एम्फोटेरिक मतलब क्या था? विच रिएक्ट्स विद बोथ एसिड्स एंड बेसिस, है ना. तो न्यूट्रल ऑक्साइड्स वो होती हैं, दे डू नॉट रिएक्ट विद एसिड्स nor they react with base. मतलब यार साधु संत किसी के साथ ना तो बंदा ना बंदी. They do not have any affinity for acid or a base. These are said to be neutral oxide. ठीक है, those who know Hindi it will be easy for them to understand the mnemonic. Those who do not know Hindi you have to mug up the thing directly. There are 3 neutral oxides you have to remember. Some of my teacher told me you can remember it like hus, no, maro. देखो, hus is hus. Those who know Hindi, hus means hasna, right? Laughing. Those who do not know, hus means laughing. No तो सबको ही पता होगा. When a girl says no, it's no. That it's not a word, it's a sentence in itself, है ना? So no means no, and maro means to die. Maro is the death kind of thing. And do you know which gas is responsible for instantaneous death? And if you don't know, it is carbon monoxide. It is so damn harmful that it can cause death, ultimate death. Okay? So there are 3 oxides which you have to remember. One is laughing gas, which is N2O. You should know the formula of laughing gas. One is NO, nitrogen monoxide. And one is MRO, CO, because it leads to death. So these are the 3 neutral oxides which you have to remember, which have been asked like hell lots of time in NEET and JEE. Ki which 4 will be given, you have to choose the one which is neutral. You have to choose the one which is amphoteric and all. Okay? So please do remember, HUS, N2O, laughing gas, NO, NO, and MRO, carbon monoxide. These 3 are the neutral oxides which you have to remember. Okay? I hope yahan tak everything is clear. Note down all the details, then we'll be moving to the next. Chalo. I hope पिछले वाला यहाँ तक सब कुछ क्लियर हो गया अबाउट what is डाई ऑक्सीजन प्रिपरेशन रिएक्शन. एवरी सिंगल थिंग इज क्लियर. नाउ विल बी मूविंग टू द नेक्स्ट टॉपिक जिसका नाम है ओजोन. ठीक है, ओजोन का फॉर्मूला तो सबको आता ही होगा, बचपन से ही हमारी टीचर सिखाती हैं और जो हमें याद भी रह जाता है दैट द फॉर्मूला इज O3, है ना. अगर ऑक्सीजन डाई ऑक्सीजन का फॉर्मूला इज O2 एंड सिंस ओजोन का फॉर्मूला इज O3, तो आई कैन सिंपली से it's nothing but an allotrop of oxygen, है ना. जैसे मतलब allotrop मतलब how a particular element exists in its different physical states in nature. जैसे carbon का diamond है, graphite है, fullerene है ना. So these are all allotrops, different forms of carbon. Similarly, ozone and O2 are the allotrops of oxygen. पहली line में तो कोई दिक्कत नहीं है. I'm removing this.
आगे देखो, जो ओजोन होता है ना, दिस इज हाईली रिएक्टिव. इतना ज्यादा हाईली रिएक्टिव है. एंड व्हाई इट इज हाईली रिएक्टिव, आई टेल यू इन अनदर 5 मिनट्स. ओजोन इज सो डैम रिएक्टिव कि इट इज अनस्टेबल. यू कैन से इट इज अनस्टेबल एट एटमॉस्फेरिक लेवल. मतलब जो सी लेवल होता है ना, उस पे ओजोन इज नॉट स्टेबल, वो डीकम्पोज हो जाता है. तो अगर मान लो तुम कहो कि मैम यहाँ पे रूम में ओजोन भर देते हैं, तो विल इट स्टे एज ओजोन? नो, इट विल नॉट स्टे एज ओजोन. इट इज नॉट एट ऑल थर्मोडायनेमिकली स्टेबल. इट विल डीकम्पोज क्विकली टू फॉर्म O2, प्लस इट विल गिव समथिंग एल्स. व्हाट इट विल गिव, दैट आल्सो विल स्टडी इन अनदर 5 मिनट्स. ठीक है? तो इसीलिए बोलते हैं कि जो ओजोन है, मान लो दिस इज द सर्फेस ऑफ अर्थ. Shit man, again it falls. It's okay. So this is the surface of Earth. It is Earth's atmosphere. So yahan tak to ozone present hi nahi hoti hai. Matlab ozone is not stable at this level. Sirf ye jo upar ka level hai na, yahan par ozone is kind of stable. Theek hai? And since ozone is stable only at higher levels of the Earth atmosphere, to wo kya karti hai? Jo sun se यूवी रेडिएशंस आती है, मतलब ये तो सबको पता ही होगा आजकल सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, जो यूवी रेडिएशंस आती है फ्रॉम द सन, दे कैन बी, यू कैन से द ओजोन लेयर प्रोटेक्ट्स द सरफेस ऑफ अर्थ फ्रॉम द यूवी रेडिएशंस कमिंग फ्रॉम सन. ठीक है? तो ये दो तीन छोटी छोटी चीजें थी कि इट इज टू रिएक्टिव, अनस्टेबल एट सी लेवल, बट इट प्रोटेक्ट्स द सरफेस ऑफ अर्थ और इट प्रोटेक्ट्स द अर्थ एटमॉस्फियर फ्रॉम द यूवी रेडिएशंस कमिंग फ्रॉम सन. आई होप यहाँ तक इज क्लियर. यहाँ तक कुछ भी केमिस्ट्री से रिलेटेड नहीं था. नाउ लेट अस फाइनली मूव कि ओजोन का प्रिपरेशन कैसे करते हैं. व्हाट आर द मेथड्स इन व्हिच ओजोन कैन बी प्रिपेयर्ड? गिव मी वन सेकंड, लेट मी टेक द डस्ट ऑफ. ओके, तो नाउ लेट मी टेल यू कि, और यार अगर तुम्हें बीच बीच में आवाजें डिस्टर्ब करी है तो जस्ट 5 मिनट्स. अब यार घर है तो काम तो होता ही है ना घर में, तो फॉरगिव मी फॉर द सेम. अब हम बात करते हैं कि हाउ टू प्रिपेयर ओजोन, लाइक व्हाट आर द मेथड्स फॉर प्रिपरेशन ऑफ ओजोन. सबसे पहला, यू टेक ऑक्सीजन इन द गैसियस स्टेट एंड यू ट्रीट इट विद इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज. मतलब ऑक्सीजन में खूब सारी इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज पास करो. सो 3 मॉलिक्यूल्स ऑफ ऑक्सीजन will give you 2 molecules of ozone. So this is the one method which you have to remember. By the way, isme se question aane ke chances 0.0005% honge, itna important nahi hai. That you treat oxygen with electric discharge, it will get converted to ozone. That's it, isse zyada important nahi hai. Theek hai? Aage dekho, let us talk about the properties. Ki bhai banana to seekh liya ki ozone kaise banti hai. Now let's talk about कि ओजोन दिखती कैसे है, अच्छी है, सुंदर है, खराब है, एंड ऑल दैट. देखो, अगर आई टॉक अबाउट प्योर ओजोन, ठीक है, इन द गैसियस स्टेट इट इज पेल ब्लू गैस. मतलब अगर ओजोन विल बी इन द गैसियस स्टेट, तो ऐसा नहीं है कि इट इज कलरलेस, इट्स लाइटिश ब्लू. जैसे स्काई का कलर होता है ना, तो समथिंग लाइक दैट, पेल ब्लू कलर इट विल बी गैस. ठीक है? अगर आई टॉक अबाउट लिक्विड स्टेट, मतलब अगर ओजोन इज प्रेजेंट इन द लिक्विड फॉर्म, देन इट विल बी अ डार्क ब्लू कलर लिक्विड. थोड़ा सा ज्यादा ब्लू कलर, लाइक इस कलर का लिक्विड बन जाएगा. एंड अगर आई एम टॉकिंग अबाउट द सॉलिड स्टेट, सो द ओजोन अकर्स लाइक यू कैन से वायलेट ब्लैक सॉलिड. मतलब जैसे जैसे यू आर ट्राइंग टू ब्रिंग इन मोर एंड मोर पार्टिकल्स ऑफ ओजोन टुगेदर, उतना ज्यादा इंटेंसिटी ऑफ कलर इंक्रीज. तो ये भी कोई एज सच नहीं पूछेगा कि बताओ व्हाट इज द कलर ऑफ ओजोन इन सॉलिड स्टेट, बट यस, अगर ऐसे क्वेश्चन आते हैं, अ गैस ए व्हिच इज पेल ब्लू इन लिक्विड कंबाइंस विद दिस टू फॉर्म दिस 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 बी सी डी एंड ऑल दैट, तो वहां पे हिंट के लिए यू शुड रिमेम्बर दैट ओजोन इन द गैसियस स्टेट इज पेल ब्लू इन कलर. ठीक है? तो ये क्लियर हो गया कि द प्योर ओजोन इज नॉट कलरलेस, इट इज कलर. फाइन, यहां तक भी समझ आ गया. लेट अस टॉक अबाउट Another thing, जैसे हमने बोला था ना, oxygen is colorless, tasteless, odorless, but ozone is not colorless. Ozone has a particular smell. मतलब
दूर से ही यू कैन हैव दिस कैरेक्टरिस्टिक स्मेल ऑफ ओजोन की पता चल जाएगा, अरे समथिंग इज देयर. ठीक है, सो दैट सम स्मेल इज देयर फॉर ओजोन, दिस इज ऑल्सो क्लियर. एक और बात याद रखनी है कि ऐसा नहीं है कि बहुत सारी ओजोन इज देयर देन ऑल्सो यू विल फील वेरी कंफर्टेबल. नो, अगर द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओजोन इंक्रीजेस, इट बिकम्स मोर देन 100 ppm, देन यू फील नॉजियटिक, मतलब चक्कर चक्कर टाइप के आने लग जाएंगे, फेंट होने वाली सिचुएशन हो जाएगी. सो ज्यादा मतलब सिर भारी हो जाता है ना, जैसे वी से कि यार दर्द हो रहा है सिर, सो इट्स दैट काइंड ऑफ सिचुएशन. सो इफ द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओजोन इंक्रीजेस, इट लीड्स टू हेडेक, इट लीड्स टू नॉजिया, थोड़ा चक्कर टाइप, मतलब अच्छा नहीं लगता. तो दैट इज लाइक द प्रॉब्लम्स विद ग्रेटर कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओजोन. ठीक है, आगे देखो. अब जो इस पूरे सेक्शन में से द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक विच कैन बी आस्क्ड इन बोर्ड एग्जाम्स इज, ओजोन इज थर्मोडायनेमिकली, ओजोन इज थर्मोडायनेमिकली अनस्टेबल. यू हैव टू प्रूव दिस विद प्रॉपर रीजन. मैंने शुरू में बताया था ना, इन द बिगिनिंग व्हेन वी वर टॉकिंग अबाउट ओजोन, तो आई सेड कि ओजोन इज नॉट स्टेबल एट नॉर्मल टेम्परेचर प्रेशर, इट इज थर्मोडायनेमिकली अनस्टेबल. ऐसा क्यों होता है? अब ध्यान से समझना, दिस इज अ 3-mark क्वेश्चन विच कैन बी आस्क्ड इन बोर्ड एग्जाम्स. ओजोन इज O3, लेट्स से इन द गैसियस स्टेट. आई टोल्ड यू इट इज अनस्टेबल, सो इट विल गेट डीकम्पोज टू ऑक्सीजन इन द गैसियस स्टेट. फाइन, अब बैलेंस करो. सो 2 ओजोन मॉलिक्यूल्स विल बी फॉर्मिंग 3 ऑक्सीजन मॉलिक्यूल. The reverse of this we studied in preparation of ozone. But if ozone is decomposing just by passing little bit of heat, this is thermodynamically unstable, it will form 3 molecules of O2. है ना? अब देखो, ये जो reaction है, that O3 will be giving you O2, this is highly exothermic reaction. This is highly exothermic, मतलब delta H for this reaction will be negative. Delta H is reaction का negative होगा, क्योंकि I told you it is unstable. They have the bonds between O3 have the tendency to break, and if they'll break, they'll give lots of energy. So it is highly unstable. Delta H is negative. एक बार देखो, 2 molecules of O3 are turning to 3 molecules of O2. मतलब number of gaseous species are increasing. पहले दो ओजोन के मॉलिक्यूल्स हैं, now 3 ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स आर बीइंग फॉर्म. तो आई कैन से डेल्टा एस फॉर दिस रिएक्शन विल बी पॉजिटिव. है ना? अब अगर मैं थर्मोडायनेमिक्स यूज करूं कि डेल्टा जी इज इक्वल टू डेल्टा एच माइनस टी डेल्टा एस, ध्यान से समझना, डेल्टा एच आई टोल्ड यू इज नेगेटिव बिकॉज द रिएक्शन इज हाईली एक्सोथर्मिक. T मतलब कुछ भी हो सकता है टेम्परेचर, बट डेल्टा एस इज पॉजिटिव बिकॉज देयर इज इंक्रीज इन एंट्रोपी. सो नेगेटिव माइनस नेगेटिव ओवरऑल इज नेगेटिव ओनली, मतलब डेल्टा जी फॉर दिस रिएक्शन इज नेगेटिव. और अगर डेल्टा जी फॉर एनी रिएक्शन इज नेगेटिव, यू नो दैट इफ डेल्टा जी इज नेगेटिव द रिएक्शन इज स्पॉन्टेनियस. भाई साहब, यही तक तो खेल था. अगर रिएक्शन इज स्पॉन्टेनियस, दिस प्रूव्स that O3 is not at all stable, that is why quickly it will get decomposed to O2. yahi to pad rahe the yaar ki ozone is thermodynamically unstable, you have to prove this. So you have to talk about the reaction, you will get 1 mark. You have to talk about delta H, 0.5 mark. You will talk about delta S, 0.5 mark. You will talk about delta G, 0.5 mark. And finally you will talk about the negative delta G, another 0.5 mark. 1+1, 2+1, 3. तो अगर 3 mark का क्वेश्चन आएगा, तो the distribution of marks will be like this. आगे समझ? कोई ज़रूरत नहीं है बकवास से एक पैराग्राफ लिखने की. Write in all these short points, main crux points, that's important. Clear? तो ये हो गया. अब अच्छा, इसी के साथ I can say this right, कि अगर मैंने ज़्यादा concentration of ozone ले लिया, so it will be highly explosive. मतलब एक कंटेनर है जिसमें मैंने बहुत सारा ओजोन डाल दिया. अब यार ओजोन तो स्टेबल है नहीं, इट वांट्स टू ब्रेक डाउन एंड द रिएक्शन इज हाईली एक्सोथर्मिक एंड स्पॉन्टेनियस. तो जैसे ये टूटेगा
मतलब इट विल एक्ट एज एक्सप्लोसिव. सो देयर वाज वन पॉइंट रिटन इन एनसीईआरटी कि हाई कंसंट्रेशन ऑफ ओजोन इज हाईली एक्सप्लोसिव, एक्सप्लेन व्हाई. सो दिस इज द एंटायर डिटेल फॉर दैट व्हाई. ठीक है, आई होप यहां तक जो बेसिक चीजें थी अबाउट ओजोन दीज आर क्लियर. अब आई विल बी स्टार्टिंग विद द केमिकल रिएक्शंस. उससे पहले जस्ट गो थ्रू ऑल दीज थिंग्स इन केस यू हैव डाउट्स डू आस्क मी. Then I'll be starting with chemical reactions of ozone. चलो, now let us move to the last section of ozone. ये पूरा section बहुत ज़्यादा important है and you have to cover each and every thing, single thing given in the section. इसके बाद the topic ozone will be covered and then we'll move to sulfur and all the compounds of sulfur. ठीक है? So let me take a blue marker और एक-एक करके I'll tell you all the details. So the topic is you have to study the chemical properties of ozone. Ki ozone chemically kaise behave karta hai. I hope the topic is clear. I need space, so I'm removing this. ठीक है? यार तुम थोड़े बहुत subscribers बढ़ा दो मेरे, share the channel, like the videos. In case you are understanding anything, मुझे एक बड़ा सा board लेना है. तो यार पैसे नहीं है मेरे पास. तुम मेहनत करोगे तो I'll get money, man. Money is important. So subscribe to the channel so that many students can watch it. पैसे ना भी मिले तो क्या यार, तुम्हें समझ आ जाना चाहिए. यू शुड गेट, है ना. चलो, सो सबसे पहली चीज दैट आई हैव रिटन हियर दैट ओजोन इज अ पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट. ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का क्या मतलब? दैट इट हेल्प्स इन द ऑक्सीडेशन ऑफ अदर्स, है ना. और अभी अभी मैंने बोला था थोड़ी देर पहले कि ओजोन इज नॉट स्टेबल. तो देखो क्या होता है, ओजोन O3 will undergo decomposition to form O2 plus. अब हम इसको एक स्पेशल तरीके से लिखते हैं. You will put a bracket, put one O and another bracket. मतलब ओजोन undergoes decomposition to form O2 plus एक छोटा सा बेबी ऑक्सीजन. और ये जो बेबी ऑक्सीजन होता है ना, this is known as, this baby oxygen. और इसको मैं बेबी ऑक्सीजन क्यों बोल रही हूँ, बिकॉज दिस इज न्यूली बॉर्न ऑक्सीजन. न्यूली बॉर्न ऑक्सीजन. और ये जो न्यूली बॉर्न ऑक्सीजन होता है इसको हम बोलते हैं एन ए एस सी ई एन टी ऑक्सीजन. इसको बोलते हैं नेसेंट ऑक्सीजन. और ये जो नेसेंट ऑक्सीजन है, दिस इज एटॉमिक ऑक्सीजन, इट्स नॉट अ मॉलिक्यूल. सिंस इट इज एटॉमिक ऑक्सीजन, इट इज सो डैम रिएक्टिव that this is the one responsible for the bleaching action, this is the one responsible for oxidizing action of ozone. ठीक है, once again let me repeat कि ozone is a powerful oxidizing agent. Reason being, ozone undergoes decomposition to form O2 plus nascent oxygen. ये जो nascent oxygen है, this is baby oxygen or newly born oxygen, or you can say this is atomic oxygen. And this is so damn reactive that this will help in the oxidizing properties of ozone. ठीक है? And do remember, इसी की वजह से जो आजकल बड़ी सारी bleaches नहीं आ गए जिनसे हम ये facial hair color करते हैं, या ये जो hair इनको पहले थोड़ा सा इनका color हटा के उसके बाद we do red या violet and purple and all those colors. तो कैसे करते हैं? By using ozone bleaches. तो ये जो nascent oxygen है, this is responsible for the bleaching action. It can remove the color from any compound. ठीक है? So this was the first thing from this complete section you have to remember. It's a powerful oxidizing agent. Clear हो गया? Now, ये हो गया तो I need space. I'm removing all the points. Now it says, let's come to the second point, which is, भाई देखो, एक अगर लाइन तुमने रट ली ना, मतलब इफ यू आर लर्निंग वन पर्टिकुलर लाइन, यू विल बी एबल टू डू ऑल द रिएक्शंस ऑफ ओजोन. एंड द लाइन इज, इट इज नॉट गिवन इन एनसीईआरटी, ये मैंने खुद से सोच के तुम्हें बता रही हूँ. दिस इज, यू डू ऑल द रिएक्शंस ऑफ ओजोन. मतलब केमिकली कोई भी एक रिएक्शन कैरी आउट कराओ. रिमेंबर, वन ऑफ द प्रोडक्ट इज गोइंग टू बी ओ2. कुछ भी रिएक्शन करा दो, जैसे मैंने एक कॉमन सी रिएक्शन लिखी है, लेड सल्फाइड. अब मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ कि लेड सल्फाइड का कॉमन नेम क्या होता है. आई नो इट इज लेड सल्फाइड, टेल मी व्हाट्स द कॉमन नेम. यू हैव डन दिस इन एक्सट्रैक्शन चैप्टर आल्सो.
मतलब कोई भी रिएक्शन हो ओजोन की, वन ऑफ द मेन प्रोडक्ट दैट विल बी रिलीज्ड इज गोइंग टू बी ऑक्सीजन फॉर श्योर विदाउट एनी फेल. ठीक है, अब लेट मी कीप दिस पॉइंट इन माइंड एंड लेट मी राइट द रिएक्शन ऑफ लेड सल्फाइड प्लस ऑक्सीजन. देखो PbS प्लस O3, दो ही चीजें याद रखनी है. वन ऑफ द प्रोडक्ट इज O2 एंड O3 इज एन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट. दैट्स इट. ये दो चीजों को अपने दिमाग में रखो, फिट दीज इन योर माइंड एंड यू विल बी एबल टू गेट द आंसर. O2 is one of the products, so PbS plus O3, bina soche samjhe, I will be writing O2 because I told you it's one of the products. O3 is a good oxidizing agent. Now, lead is already in plus 2 and you know lead ki stable state is plus 2. It doesn't want to go to plus 4. But sulfur is in minus 2 and I know O3 is a good oxidizing agent. So, don't you think it's going to oxidize sulfur? And the new compounds are formed will be PbSO4. So, dekho, ye rahi hamari complete equation. Balancing is all your part. This is simple hit and trial method, so you can do, not a big deal. In case you are not getting, do let me know, I'll help you out. But this is simple. So, dekho, agar paper mein question aaye ki what will happen if PbS will combine with O3? So, ye nahi ki yaar ye to humne kahin dekha hi nahi hai, ye ho gaya, wo ho gaya. Confused nahi hona. If you are looking at O3 on left hand side, one will be O2 and sulfur has to undergo oxidation, so the compound will be PbSO4. So like this, keeping these two points in mind, you can do the reaction. Theek hai, ye samajh aa gaya? Mark this important. This is not a big deal, it's easy only. Take a deep breath. Now we'll go to another thing. There was a question which was asked in 2008 board exams, in 2009 board exams. You can check the paper if you want. They said O3 plus I minus plus water will form what? You have to write the balanced chemical reaction. Ab iske liye bhi dekho, confusion to honi nahi chahiye. So I will write the reaction which I have to balance it. O3 plus I minus plus water. Ab confused nahi hona ki hai Ram kya ho jayega, ya to aata nahi. O3 is one of the reactant. चुपचाप से भगवान का नाम लेके राइट डाउन O2 एज वन ऑफ द प्रोडक्ट. नॉट अ बिग डील, इट्स इजी. O3 इज एन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, तो इट विल ऑक्सीडाइज I माइनस टू व्हाट? इट विल ऑक्सीडाइज I माइनस टू I2, है ना? अब अगर यहाँ पे वाटर है तो मतलब H प्लस और OH माइनस से बैलेंस ही करनी है. लेट अस यूज द रिडॉक्स थिंग्स व्हिच वी हैव डन इन grade 11th to balance this reaction. I don't know you know how to balance a reaction or not. Agar you don't know, let me know in the comment section. I'll make a separate video for redox balancing. And agar you know good enough, you'll use that concept. Itna yaad rakh lo ki ye jo ozone ki reaction hai na, this is done in basic medium. Bas itna yaad rakh lo, answers will be there. Dekho, first let me write the half reaction. I minus is going to form I2, balance iodine, two iodines here, two here, so balance the charges, two electrons. This is equation number one, not a problem. Now let me write O3 is changing to O2, O3 is changing to O2, but dheere dheere. Yahan pe how many oxygens? 3. Yahan pe how many oxygens? 2. So I have to balance one oxygen, like I have to add one oxygen. How to add oxygen? You add oxygen by adding water to the site deficient in oxygen, grade 11 redox mein padhaya tha. Now there are 2H, so we will be adding 2H plus to the sites deficient in oxygen, hydrogen. So ye ho gaya. Now there are 2 positive, so I will write 2 negative. Vaise toh this should be our reaction, but I told you reaction has to be done in basic medium. Basic medium matlab, you add 2 OH minus to the left hand side as well as you add 2 OH minus to the right hand side. Dubara I am saying, agar you know how to do the balancing by using redox, good enough. Agar nahi seekhna, mug up the final equation, that's always an option with you. But those who are interested ki, to learn how to balance, meko bata dena, I will record the video. Theek hai? 2H plus plus 2 OH minus will form 2 water. 2 electron plus O3 to form O2,
2OH minus plus water. दो water में से एक water को इधर ले आओ, it will be forming water plus 2 electron plus O3 to form O2 plus 2OH minus. ये तो होगी हमारी second half reaction. I am removing all these. So let me write the equation. Water, 2 electron, O3 to form O2, 2OH minus. Now I simply ask you to add the two equations. जब दोनों equations को add करेंगे, what will I get? 2I minus on the left, okay? Water on the left, 2 electron से 2 electron गया O3 to form O2 plus I2 plus 2OH minus. And this is the final balanced chemical equation that you had to write in exam. The question was in 2008 or 2009 or 10, जो भी मैंने बोला था, they asked this question in that exam. Clear? I hope yahan tak clear hai. Those who are not at all interested in balancing, like in learning how to balance, chup chap se isko yaad kar lena, it's done. Dobara nahi koi puchega. Theek hai? Ab iske baad ek aur question pucha tha unhone in another exam. This is the question which is given in NCERT also. NCERT ek chote se paragraph mein they have mentioned this thing ki how to detect ozone quantitatively. Matlab, again I'm so sorry for all the noises which you are hearing. So sorry, I'll try to reduce that. Aage dekho. Ozone is estimated quantitatively how? Matlab, agar there is a container containing some quantity of ozone, how will you get to know what's the concentration of that particular ozone? Theek hai? So hum kya karte hain? What we do here, first of all, we are taking excess of potassium iodide solution. Potassium iodide solution se kya aega? I minus will be coming. Now we will react it with ozone, which is O3. Abhi abhi humne dekha tha, I minus will react with ozone. What will it form? It will form O2 plus I2. So iodine is released. अब हमने ग्रेड 11th रिडॉक्स में दोबारा एक क्वेश्चन पूछ पड़ा था कि I2 कैन बी डिटेक्टेड वेरी इजीली इफ यू रिएक्ट इट विद हाइपो Na2S2O3. Na2S2O3 को बोलते हैं हाइपो सॉल्यूशन. आई हैव रिटन हियर आल्सो एन I2 प्लस हाइपो. तो जब वी कैन डू द क्वांटिटेटिव एनालिसिस फॉर दीस थिंग्स, वी विल गेट टू नो कि हाउ मच क्वांटिटी ऑफ I2 वाज द I2 पे वापस आ गए तो we will get to know how much quantity of I minus would have reacted to tell you the concentration of I minus basically. ठीक है? एक बार वापस से, if you didn't understand because of the noises and all, दोबारा से let me explain you. Question was how ozone is estimated quantitatively, कि ozone को quantitatively कैसे estimate कर सकते हैं? तो what we do, we take excess solution of Ki, potassium iodide. We treat it with ozone and this solution is buffered with potassium borate. This is just to maintain the pH. Koi bahut, matlab bahut important nahi hai. You are just maintaining the pH by using potassium borate buffer. When O3 and Ki are reacted, it will lead to the formation of I2. Abhi dekha, I minus plus O3 will form I2. The I2 so formed is further treated with hyposolution, which is Na2S2O3. We will do the qualitative and quantitative analysis here. In dono reaction se, we get to know how much iodine was produced. So, is iodine se, we'll get to know how much iodine was produced in previous reaction. Is particular reaction se, we'll get to know how much I minus was there. So, in short, we can easily quantitatively detect how much I minus was there in the initial setting. आगे बात समझ. सो दिस इज हाउ वी से हाउ ओजोन इज डिटेक्टेड क्वांटिटेटिवली. फाइन, आगे देखो. लेट मी रिमूव दिस. अब हमारे पास दो छोटी छोटी सी स्टेटमेंट्स हैं. सबसे पहले एक और क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम्स में आया था कि द एग्जॉस्ट फ्रॉम द जेट एयरप्लेन, जितने भी जेट एरोप्लेन्स होते हैं ना, उनका जो एग्जॉस्ट होता है, इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर डिप्लीशन ऑफ ओजोन लेयर. ये कोई उसका क्या कहते हैं, एनवायरमेंटल केमिस्ट्री का क्वेश्चन नहीं है. दिस क्वेश्चन इज फ्रॉम दिस चैप्टर ओनली कि हाउ द एग्जॉस्ट फ्रॉम द जेट एयरप्लेन्स इज रिस्पॉन्सिबल फॉर डिप्लीशन ऑफ ओजोन. तो देखो, याद कैसे रखना है. जो भी जेट एयरप्लेन्स होते हैं ना, उनके एग्जॉस्ट से
NO is being given out. So nitrogen monoxide is produced from the exhaust of jet airplanes. Now when it reacts with ozone, it forms O2 plus NO2. Dekho, NO ki reaction with ozone is going to give us O2. Matlab ozone is finally getting depleted. So maan lo, this was ozone layer. This was the surface of Earth or Earth's atmosphere. Yahan pe jet aeroplanes the, NO release hua. It combined with little bit of ozone, yahan pe gap ho gaya, so UV radiations can easily enter the Earth's surface. Theek hai? To ye bhi ek question tha jisko humne yaad rakhna hai. And the last question from this particular topic of ozone is, what is the structure of ozone? 2010 mein, 2011 mein, they have asked this question about structure of ozone. Let me write. Structure of ozone. Dekho. Ozone is actually oxygen, O-O, do lone pair. And one of the oxygen is going to form a coordinate bond with the other oxygen atom. Yahan se coordinate bond bana to this oxygen atom. Ab zaruri nahi hai ki this oxygen atom will form a coordinate bond. This is also possible. That this oxygen can form a coordinate bond with the another oxygen. Matlab the two forms are in resonance with each other, and you can say they are resonance stabilized. And because they are resonance stabilized, I will say both OO bonds in O3 are equal. That's it. So ek bar question aaya tha that you have to tell what is the structure of ozone. Second time they ask the question ki why the two bond lengths in the case of ozone are equal or are equivalent. Reason being because both the structures are resonance stabilized. Another probable question they can ask in exam is, find out the total number of lone pairs involved in ozone. They can ask, find out the total number of bond pairs which are present in ozone. So all these kind of questions you have to remember. Okay? So I hope till here everything that I taught might be clear to you. In case you have doubts, you can ask me whenever you want so that I can help you out. So yahan tak it was about the chemical properties and the behavior of ozone and O2. I think this is done. Now in the next video I'll be teaching you something related to sulfur, ki what are the different compounds and structure and all those things related to sulfur. Okay, but for this video this much is